हेलो डियर फ्रेंड्स, ये अजीबोगरीब भूतिया उल्लू उल्लुओं की एक अद्भुत प्रजाति है। हंसमुख चेहरा वाला ये पीला उल्लू रात की दुनिया का एक मूक शिकारी है। यह उल्लू दिन के दौरान छिपी हुई शांत जगहों पर घूमता रहता है। बार्न उल्लू अपने शिकार को पूरी तरह से निगल लेते हैं। इस उल्लू में उत्कृष्ट कर्म प्रकाश दृष्टि होती है और रात में आसानी से देखकर शिकार पा सकते हैं, लेकिन ध्वनि द्वारा शिकार देखकर पता लगाने वाली क्षमता इसमें अधिक होती है। इसे भारत में सफेद उल्लू के नाम से भी जाना जाता है। यह भारत का बारहमासी पक्षी है। यह देश छोड़कर बाहर नहीं जाते हैं। ये ज्यादातर पुराने भवनों, खंडहरों और उद्यानों में पाए जाते हैं। ये एक अजीबोगरीब बार्न उल्लू है। तो डियर फ्रेंड्स, ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक्स ऑल फ्रेंड फॉर वॉचिंग।